इरादा है? अब तो क्या? स्टैम्प पेपर्स बेचने के लिए लाइसेंस चाहिए। स्टैम्प पेपर? धंधे में ज़रूरत बहुत ही खूबसूरत चीज़ होती है तुकाराम साहब। जिस दिन आपने सामने वाले की ज़रूरत समझ ली, समझ लो आपने धंधा समझ लिया। चलो तुम्हारा वो लाइसेंस करवा देते हैं, लेकिन उसमें मेरा क्या फायदा?